आज मेरा खीर खाने का बहुत मन कर रहा था, तो मैंने सोचा कि क्यों ना आज खीर बनाया जाए। इसलिए मैंने सबसे पहले कुकर में चावल चढ़ाकर उसे पकने के लिए छोड़ दिया। यहाँ पर मैं घी डाल रही हूँ ताकि मैं ड्राई फ्रूट्स को फ्राई कर सकूँ। फिर मैंने ड्राई फ्रूट्स को अच्छे से पकाया, अच्छे से पकने दिया। देन फिर मैंने उसी पैन में ड्राई फ्रूट्स निकाल के दूध डाला। एंड देन यहाँ पर मैं सब्ज़ी बना रही हूँ मिक्स वेज, क्योंकि मैंने दाल ऑलरेडी बना रखी थी। तो मैंने इसे सब कुछ पकाया एंड जब ये पक गई तो मैंने खीर को ठंडा होने के लिए फ्रीज़र में रख दिया। एंड देन फिर मैंने सब कुछ खा